नमस्कार दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में स्वागत है मेरे YouTube चैनल सतीश 135 में। तो फ्रेंड देख सकते हैं आज हो रहा है गेहूं का बोवा और उसमें है स्वराज 735 एक्सी ट्रैक्टर और कल्टिवेटर यानी फार। तो फाइनली गाइस जिसमें ये रोटावेटर चलाकर और गेहूं का बीज इसमें मिला दिया गया है और इसको कल्टिवेटर से थोड़ा ऊपर से मिलाया जा रहा है। उसके बाद हेंगा लगा दिया जाएगा। उसके बाद जो है ये फाइनली हम लोग का जो गेहूं होता है वो फाइनल हो चुका है। पावर स्टीम ट्रैक्टर में मजा आ रहा है एकदम चलाने में। पैरों से एकदम ठीक हो जा रहा है। अरे और दो देखा बहुत खाड़ी थी और ना अब का जाना उन्हें काट पनी ना अब उन्हें हम कहते हैं बोले हैं यहाँ पर। ठीक बा
का मिलौनी हो रहा है 735 XP न्यू मॉडल। ड्राइवर भी नया है, देख सकते हैं कैसे चला रहे हैं। अभी सेटिंग उसके नहीं हुआ है। तो फ्रेंड देख सकते हैं फाइनली उसकी सेटिंग में प्रॉब्लम आ गया है, इसीलिए भाई साहब थोड़ा ट्रैक्टर को रोके थे। और देखिए काफ़ी अच्छी ट्रैक्टर से मिलौनी की जा रही है। और ये बता दें कि न्यू मॉडल स्वराज 744 XT, ये भी 44 है, देख सकते हैं आप भी।